हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक होंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है तो क्या करें। मतलब कोई कॉल कर रहा है और आपको आवाज़ सुनाई नहीं दे रहा है तो क्या करें, या फिर आप कोई म्यूज़िक सुन रहे हैं और आपको आवाज़ नहीं आ रही है तो क्या करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सिंपली मैं आपको 3-4 तरीके बताऊँगी, जिसको मतलब 3-4 तरीके बताऊँगी जिससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, मतलब हो जानी चाहिए। तो चलिए वीडियो को यहीं पे स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन की सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, साउंड एज वाइब्रेशन। ये है, अगर नहीं मिलेगा तो आप यहाँ पे ये सर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे साउंड एज वाइब्रेशन पे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके पास इस तरह के ऑप्शन आ जाएंगे, देख सकते हैं। कॉल, अलार्म, वैल्यू, म्यूज़िक, गेम, मीडिया। तो ये तो मेरा फुल है, मतलब आपका ऐसे ये ऑफ होगा, हो सकता है, देख सकते हैं। तो इसको आप लोग ऐसे फुल कर लेंगे। इसको आप लोग ऐसे इसको फुल कर लेंगे। और ये मतलब ये म्यूज़िक वाला है, तो अगर आपका ऑफ होगा, मतलब कम होगा साउंड, तो इसको आप ऑन मतलब चालू कर लेंगे, फुल कर लेंगे। उसके बाद हम लोग कट करके बैक आ जाएंगे। तो अगर आपके उसमें ये वाली प्रॉब्लम होगी तो आपकी प्रॉब्लम यहीं सॉल्व हो जाएगी और आपके फ़ोन में आवाज़ आना चालू हो जाएगा। चलिए मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ। दूसरा तरीका है कि आप अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लें। इसके लिए आप अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करेंगे। अगर मैं स्विच ऑफ करूँगी तो यहाँ पे वीडियो रुक जाएगी। जैसे यहाँ पे ये ऐसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है, यहाँ पे रिबूट लिखा है, हम लोग इस पर क्लिक कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे रिबूट करने के बाद आपका फ़ोन डायरेक्ट ऑन हो जाएगा। तो वहाँ से आपकी मतलब अगर कोई भी छोटी बहुत प्रॉब्लम होगी थोड़ी सी, तो आपकी प्रॉब्लम यहीं पे सॉल्व हो जाएगी। एंड तीसरा है कि आपके पास जो ईयरफोन होगा जिससे आप लोग सॉन्ग सुनते होंगे, उसको आप लोग लगा देंगे जहाँ पे भी आपके फ़ोन में होगा। और लगाने के बाद आप कोई भी म्यूज़िक लगा के छोड़ देंगे। तो म्यूज़िक है जो 10-15 मिनट तक चलेगा। एंड चलने के बाद मिनट नहीं, 10-15 सेकंड तक वो आप लोग ईयरफोन लगा के उसको ऑन करना म्यूज़िक को, और उसके बाद उसको ईयरफोन को निकाल देना। तो वहाँ पे आपका जो होगा मतलब साउंड जो ऑफ होगा वो ऑन हो जाएगा। और लास्ट मतलब एक और है मेरे पास, तो फोर्थ है कि आप अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लें। इसके लिए सिंपली आप अपने फ़ोन की सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको एक नीचे ऑप्शन मिल जाएगा एडिशनल सेटिंग का। यहाँ पे आप आएंगे। यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आपको दिख रहा है बैकअप एंड रिस्टोर, ये देख सकते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पे से अपने फ़ोन को, यहाँ पे लिखा है मोबाइल डिवाइस, तो यहाँ पे आएंगे। तो यहाँ से आप अपने फ़ोन को मतलब पैटर्न वगैरह डाल के यहाँ से फुल रीसेट कर सकते हैं। और अगर आपको रीसेट की वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट में बताइए, मैं वो भी बना दूँगी। तो इसके लिए मतलब आपकी जो भी फ़ोटो वगैरह होगी उसको मतलब आपको मतलब सेव कर लेना होगा, क्योंकि रीसेट करने से सब मतलब हट जाता है। और नहीं, इन तरीके से अगर आपका जो आवाज़ है नहीं आएगा तो आप लोग समझ जाइए कि आपका जो फ़ोन है वो ख़राब हो चुका है। तो आप मतलब आपके आसपास कोई शॉप होगी तो वहाँ पे आप ले जाके दिखा सकते हैं। तो आप लोग उस शॉप पे दिखा देंगे तो वहाँ से वो लोग आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर देंगे। ओके, थैंक यू गाइस। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आपको इससे जुड़ी कोई प्रॉब्लम हो या फिर कोई वीडियो आपको चाहिए तो वो भी आप लोग मुझे बता सकते हैं। ओके, थैंक यू गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर करना ना भूलें।